हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं उज्जवल सिंह। ये है अमरजीत चौहान। अभी मुझे पता चला। वैसे अभी हम लोग ये नदी क्रॉस करने वाले हैं। इस साइड से उस साइड जाएंगे, मतलब उस साइड जाएंगे, उस साइड, इस साइड से इस बोट से, जो कि काफ़ी रिस्की है और मेरी बाइक भी इस पर लगी हुई है, तो डर भी लग रहा है कि क्योंकि आप देख सकते हो अभी नदी का बहाव बहुत ही तेज़ है। यहाँ बोट लगी है तो यहाँ पे सही से नहीं समझ में आ रहा, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहाव बहुत तेज़ है, तो थोड़ा सा डर है। और ये आप देख सकते हो नदी का कमाल। इस नदी ने यहाँ पे जो है मिट्टी काटी है अपने बहाव से, तो ये सारा जो है, ये सारा कुछ ये नदी ने काटा है अपने बहाव से। सो इसका मतलब तो नदी बहुत ही तेज़ बह रही है। और ये मेरा भाई है जो है, ये थोड़ा सा मुझसे ज़्यादा भी डरा हुआ लग रहा है। डर लग रहा है भाई? फटी तो हुई है, फटी है ना, मेरे भी फटी है। चल भाई देखो, मुझे लगता है आप लोग को मेरी आवाज़ नहीं सुनाई दे रही है। माय बाइक। अभी हम लोग इस नाव के बीचों बीच है, सॉरी रिवर के। ये इस बोट के पीछे की ये आप देख सकते हो कितनी तेज़ चल रही है ये बोट, बट फिर भी इंजन तेज़ है, बट बोट की स्पीड अप्रॉक्स 30 to 40 के बीच में है। लेट मी शो यू द इंजन। ये है इस बोट की इंजन जिस पे ये बोट चल रही है। ये है स्टीयरिंग, दिस इज़ द स्टीयरिंग ऑफ द बोट एंड दिस इज़ द फ्रंट व्यू ऑफ द बोट। अभी हम लोग आपको उस साइड जा रहे हैं, रिवर के दूसरी साइड, बिहार वाले साइड। अभी हम लोग यूपी की साइड से आ रहे हैं। वो बोट की स्पीड भी ठीक है, 6-6.5 मिनट लगते हैं मेरे ख्याल से क्रॉस करने में पूरी नदी को बोट से। अभी इसके पहले यहाँ पे पुल हुआ करती थी जिसका नाम था पीपा पुल, तो अभी वो पानी के नीचे है। आई मीन हटा दिया गया है, बट इतना नीचे था कि वो अगर होता तो पानी के नीचे होता। इतनी अभी इस नदी में पानी आ चुकी है। सो गाइज, मिलते हैं उस साइड में। नाउ द बोट इज टर्निंग। सो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोगों ने ये नदी क्रॉस कर ली। ये भाई मेरा बहुत डरा हुआ था अभी बोट पे, और ये है बोट जिससे अभी हम लोगों ने क्रॉस करा। उस साइड से इस साइड वो थी यूपी की साइड, और ये है बिहार की साइड, और आगे हम लोग अपने घर। सो बाय बाय, टेक केयर एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक, कमेंट एंड शेयर।